શહેરમાં પતંગ ચગાવતી વખતે ચૌદ વર્ષીય કિશોરીનું મોત ધાબા પર પટકાતા ચૌદ વર્ષીય કિશોરીનું મોત થયું જય રાધે સોસાયટીમાં ધાબા પર મટ્ટુ નામની બાળકી સુરત શહેરના સચિન વિસ્તારમાં પતંગ ચગાવી રહી હતી ત્યારે પટકાતા મોત થયું પતંગ ચગાવતા ચગાવતા કિશોરી અચાનક નીચે પટકાઈ ગઈ હતી ઘટનાને લઈને સોસાયટીના લોકો દોડી આવ્યા હતા ગંભીર રીતે ઘાયલ કિશોરીને સારવાર માટે સુરતની સિવિલ હોસ્પિટલમાં લઈ આવ્યા किशोरी ने सारवाड़ मरेते पहला तबीबोए मृतक जाहिर करियो किशोरी के अचानक मौत ने पचता परिवार में शोक सचिन पुलिस ने गुनो नोंदी ने कार्यवाही शुरू करी ब्यूरो रिपोर्ट डेली इंडिया टीवी सूरत मेरा नाम भरत है क्या घटना बनी वो घटना नीचे लड़के गिर गई है और क्या हुआ है पतंग चलाते चलाते नीचे गिर गई है हमको नौ बजे पता चला हम साढ़े नौ बजे यहाँ हॉस्पिटल में भर्ती करने का प्रयास किया तो यहाँ दस बजे आ गए हम लोग लड़की वह चलाती थी, थी पता अकेली। गिरी कुछ पता है। अब ये तो मालूम नहीं हम लोग उधर रहे नहीं है मम्मी पापा क्या काम पापा उसका मशीन चलाता संचा मशीन चलाता मम्मी है तो गांव में रहती है खेती किसानी करती छोटे छोटे -चो बच्चे हैं उनका पालक ही ये दस बजे लाया था क्या डॉक्टर दोनों तरफ नली लगाया और अंदर लगाया फिर इसके बाद पड़ी थी पड़ी थी और अल्ट्रा कराए और फिर इसके बाद पड़ा रखें फिर इसके बाद सांस उसका बंद हो गया सांस बंद होने बाद फिर बोलते हैं चलो ऊपर ले चलते हैं तो फिर ऊपर ले गए हैं फिर बोलते हैं दो तीन बजे के हेठानी बोलते ख़त्म हो गए